अकोला के कासली खुर्द ग्राम में सार्वजनिक तालाब से जुड़े जल स्रोत को लेकर विवाद गहराया है ग्रामवासियों ने कुछ व्यक्तियों पर तालाब में अवैध हस्तक्षेप विषाय रक्त द्रव्य डालने और अतिक्रमण का आरोप लगाते हुए प्रशासन को ज्ञापन सौंपा है अकोला जिले के कासली खुर्द ग्राम में एक ऐतिहासिक सार्वजनिक तालाब जो पिछले पाँच से छह दशकों से ग्रामवासियों के जल स्रोत का केंद्र रहा है अब विवादों में घिर गया है ग्रामीणों ने आरोप लगाया है कि उक्त तालाब में कुछ व्यक्तियों द्वारा सुनियोजित रूप से अवैध हस्तक्षेप किया जा रहा है प्रशासन की सहायता से रेलवे विभाग द्वारा तालाब से 50 फीट गहराई तक कीचड़ निकालकर उसमें जल संग्रहण की अत्यधिक क्षमता उत्पन्न की गई थी इसके उपरांत ग्रामवासियों ने लोक वित्त से मोटर पंप स्थापित किया जिससे समूचे ग्राम में पर्याप्त जल आपूर्ति सुनिश्चित हुई परंतु इसी दौरान एक ही परिवार के आठ से अधिक सदस्यों द्वारा प्रत्येक वर्ष विद्युत आपूर्ति बाधित करना मोटर को क्षति पहुंचाना, केबल चोरी करना तथा जल स्रोत में विशेली रसायन डालना जैसी आपत्तिजनक गतिविधियां की गयी ग्राम वासियों का आरोप है कि इन व्यक्तियों ने पशुओं के लिए जल ग्रहण को भी बाधित किया है तथा तालाब ऐसी लगी भूमि को अवैध रूप ऐसी जोत कर पाँच ऐसी छह एकड़ भूमि पर अतिक्रमण कर पेड़नी आरम्भ की है यह भूमि किसी की निजी संपत्ति नहीं है बल्कि सरकारी भूमि है अब ग्रामवासी एकजुट होकर जल स्रोत की रक्षा के लिए आगे आए है उन्होंने जिला अधिकारी को ज्ञापन सौंपते हुए मांग की है की अतिक्रमण हटाकर तालाब क्षेत्र में वृक्षारोपण किया जाए और दोषियों पर कठोर विधिक कार्रवाई की जाए लघु संचार विभाग अजीब लक्ष्य देते नहीं तक आज चीज नहीं दह वर्ष पास तक चालू है परंतु कुछ लक्ष दी नहीं जिला परिषद बहुत कई आर्थिक व्यवहार करता है प्रकरण दबे असं आमचं मत आहे सर्व गावकऱ्यांचं त्यांनी ताबडतोब हे आमचं जे खो, नाली खोदलेली आहे नाली नाली भुजून द्यावी आणि त्याच्यावर अतिक्रमण काढावं आणि त्याच्यावर नाली भुजून दगडाची बिचिंग करून यावी आणि आउटलेटवर भिंत बांधणं अत्यंत गरजेचं आणि कंपाऊंड करणं गरजेचं आहे तलावाचं अतिक्रमण काढणे तलावाचे डॉक्युमेंट आमच्याकडे ग्रामपंचायतकडे नाहीत आणि जिल्हा परिषद पदकडे नाही आहेत ज्यांनी अतिक्रमण केलं त्यांच्यावर कारवाई करण्यात यावी